अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल ब्यूटी टिप्स विद ऐश। अच्छा जी, आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको ज़ुकाम हुआ हुआ है, खांसी हुई हुई है, मौसम चेंज हो रहा है, नज़ला ज़ुकाम हर किसी को हो रहा है, तो आपने करना क्या, आप ले लेंगे मुलट्ठी। ठीक है, ये आराम से आपको ना पंसार की दुकान से मिल जाएगी। ये मुलट्ठी ले लेंगे आप और इसका छोटा सा टुकड़ा, आधे इंच का टुकड़ा लेके आपने जो है अपने मुंह में रख लेना और उसे चूसना। आपने चबाना नहीं है, उसे खाना नहीं है, सिर्फ चूसना है। ठीक है, आधा सा टुकड़ा आप सुबह चूस लेंगे और आधा सा टुकड़ा जो है आप शाम के टाइम चूसेंगे। इससे जो है एक तो आपके नज़ला खांसी ज़ुकाम भी ख़त्म हो जाएगा और ज़ुकाम में भी फ़र्क पड़ेगा आपको और खांसी में भी बहुत ज़्यादा अफाका होगा। आपको सब्सक्राइब करना मत भूलिए।